ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਥਿਊਰਮ ਆ ਇਹ ਪੰਜੇ ਦੇ ਪੰਜੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੋ ਆਣ ਕੇ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਕੀ ਕਰਨਾ ਨੈਸੈਸਰੀ ਐਂਡ ਸਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੈਟ ਏ ਕਰਵ ਔਨ ਏ ਸਰਫੇਸ ਇਜ਼ ਏ ਲਾਈਨ ਆਫ ਕਰਵੇਚਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਰਵ ਲਾਈਨ ਆਫ ਕਰਵੇਚਰ ਕਦੋਂ ਹੋਏਗੀ ਜਦੋਂ ਇਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਕਰੇਗੀ ਔਰ ਐਟ ਈਚ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਵੇਅਰ ਕੇ ਇਜ਼ ਏ ਨੋਰਮਲ ਕਰਵੇਚਰ ਸੋ ਨੋਰਮਲ ਕਰਵੇਚਰ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਾਰਮੂਲਾ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਐਲ ਡੀ ਯੂ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ 2 MDU/dV ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ ਹੀ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਮੰਨ ਲਈਏ ਮੰਨ ਲਓ ਆਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆਫ ਸਰਫੇਸ ਆ ਗਈ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆਫ ਸਰਫੇਸ ਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਆਫ 2 ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਔਰ ਡੀ ਯੂ ਅਤੇ ਡੀ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੈ ਲਿਆ ਲਾਈਨ ਆਫ ਕਰਵੇਚਰਸ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਲਾਈਨ ਆਫ ਕਰਵੇਚਰ ਔਨ ਸਰਫੇਸ 1 ਠੀਕ ਆਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 1 ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲਾਈਨ ਆਫ ਕਰਵੇਚਰ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਇਹੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਸ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਹੋਏਗੀ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨਸ ਵੀ ਬਣ ਗਏ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨਸ ਐਟ ਪੁਆਇੰਟ ਯੂ ਐਂਡ ਬੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰ ਲਈ ਤੋ ਨੋਰਮਲ ਕਰਵੇਚਰ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਕੈਪਾ ਸੋ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਕੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣਾ ਪਰ ਇਹ ਕੈਪਾ ਆ ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਐਲ ਡੀ ਯੂ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 2 MDU/dV ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ NdV² ਓਵਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ EdU² ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 2 FdU/dV ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ G(dV² ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨੋਰਮਲ ਕਰਵੇਚਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਫਿਰ ਆਪਾਂ DV² ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਈਦਾ ਸੀ ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਸੀ L λ² ਇਹ ਆਪਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਪਲੱਸ 2 M λ ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਨ ਹੈ ਨਾ ਔਰ ਓਵਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ E λ² ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 2 F λ ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੀ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਔਰ ਲੈਮਡੇ ਦੀ ਵੈਲਿਊਸ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸਬਸਟੀਚਿਊਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ DU/dV ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸੀ ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹਦੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਆ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਹੁਣ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਕਰਵੇਚਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੈਕਸੀਮਮ ਅਤੇ ਮਿਨੀਮਮ ਵੈਲਿਊਸ ਤਾਂ ਫੋਰ ਮੈਕਸੀਮਾ ਐਂਡ ਮਿਨੀਮਾ ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਾਂ ਮਿਨੀਮਾ ਸੋ ਵਟ ਵੀ ਗੈਟ ਅਸੀਂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਆਫ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਲੈਮਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੈਪਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ 0 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸਬਸਟੀਚਿਊਟ ਕਰਤਾ ਸੀਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਅਸੀਂ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਇਹਦਾ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਸੋ ਸਿੰਪਲੀ ਇਹਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਕੀਤਾ ਸੋ ਉੱਪਰਲੇ ਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ 2 L λ ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ 2 M ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਔਰ E λ² ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 2 F λ ਪਲੱਸ ਜੀ ਤੋ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖ ਲਿਆ ਇਹਦਾ ਡੈਰੀਵੇਟਿਵ ਲੈ ਲਿਆ ਫਿਰ ਮਾਈਨਸ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਹ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਆ ਗਈ L λ² ਪਲੱਸ 2 M λ ਪਲੱਸ ਐਨ ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਸੀ 2 E λ ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 2 F ਔਰ ਨੀਚੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਆ ਜਾਂਦੀ ਸੀ E λ² ਪਲੱਸ 2 F λ ਪਲੱਸ G^2 ਸੋ ਦਿਸ ਟੋਟਲ ਟਰਮ ਵਿਲ ਬੀ 0
ये साढ़े को जीरो के बराबर आ जाती सी। सो टू का कॉमन पार्ट हो जाता सी। सो दिस टू इनू आप कैंसल कर देंगे सी। सो ये तो साढ़े को एक वैल्यूज ये कैंसल हो जाती सी। सो साढ़े को फस्ट टर्म जी रह गई वो रह गई लैमडा एल प्लस एम ओवर ई लैमडा स्क्वायर प्लस साढ़े को टू एफ लैमडा प्लस जी। ये साढ़े को फर्स्ट वैल्यूज रह गई। और उस तो बाद सेकंड वैल्यूज दे साढ़े को आ भी टर्म रह गई ये भी टर्म रह गई। सो राइट हैंड साइड पर लै गया एल लैमडा स्क्वायर प्लस साढ़े को टू एम लैमडा प्लस एन इंटू ई लैमडा प्लस एफ और नीचे मेरे को टर्म किया जाती सी ई लैमडा स्क्वायर प्लस टू एफ लैमडा प्लस जी और फिर सारे दी पावर टू हो जाती सी स्क्वायर के बराबर आ जाता सी। सो माइनस दे विच आ गया माइनस वाली टर्म नू आपां राइट हैंड साइड ते लै गए। सो ओनू मैं इस ढंग दे नाल एक्सप्रेस कर सकता सी। हुण इस टर्म तो एक वैल्यू कैंसल हो जानी। सो इनू दिस खत्म हो गया। सो आ साढ़े को कैंसल हो गया ठीक है जी। और इनू मैं शिफ्ट करके इस टर्म नू मैं इत्थे लै आंदा। जदों मैं नीचे लै आंदा तां मेरे कोल सिचुएशन की बन गई। सिचुएशन बन गई एल लैमडा प्लस एम ओवर ई लैमडा प्लस एन और दिस इज इक्वल टू एल लैमडा स्क्वायर प्लस टू एम लैमडा प्लस एन ओवर ई लैमडा स्क्वायर प्लस साढ़े को टू एफ लैमडा प्लस जी। और तुहानू पता आ जिहड़ा राइट हैंड साइड है ये की है नॉर्मल करवेचर। सो वट इज दिस इट इज ए नॉर्मल करवेचर। तो नॉर्मल करवेचर दी वैल्यू मैं इतने सबस्टिट्यूट करती। सो सिंपल साढ़े को जो नॉर्मल करवेचर आ गया उस नॉर्मल करवेचर की वैल्यू नू ये सबस्टिट्यूट करता। सो दिस इज इक्वल टू लैम्डा कैपे के बराबर जा गया। हुण जिहड़ी मेरे को आ इक्वेशन है दिस वैल्यू। सो दिस टोटल इज कैपा। सो दिस कैन बी रिटन एज एल लैमडा प्लस एम ओवर ई लैमडा प्लस एन और दिस वैल्यू कैन बी रिटन एज है ना। इनू एचों एक एम लैमडा मैं पहले नाल जोड़ देना एक दूजे नाल। तो मेरे को इतने टर्म आ गई एल लैमडा प्लस एम इंटू लैमडा प्लस साढ़े को दूजी टर्म बन गई एम लैमडा प्लस एन और इस ढंग नाल नीचे भी ई लैमडा प्लस एफ इंटू लैमडा फिर आ गया एफ लैमडा प्लस साढ़े को जी दिस वैल्यू आ गया। सो दिस वैल्यू इज इक्वल टू कैपा है ना नॉर्मल करवेचर दे असी सानू पता असी वैल्यूज नू फाइंड आउट की। मतलब आ जड़ी वैल्यूज आ इन्हू तुसी कैपा मान लो ना दिस वैल्यूज नू कैपा मान लो। तो साढ़े को राइट हैंड साइड वाली वैल्यूज भी वैसे कैपा आ पर तुसी एल लैमडा प्लस एम बटा ई लैमडा प्लस साढ़े को एफ नू ई लैमडा प्लस साढ़े को इतने एफ आना। सो दिस इज एफ नू तुसी की मान लो तुसी इनू कैपा मान लो ठीक है जी। हुण अगर साढ़े को दिस टर्म बन गई आ साढ़े को इस टर्म नू इधर ला जी यानी कि क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीए। सो अपने माइंड च रखो आ टर्म तुहाडे कोल कैपा दे बराबर आ दो इक्वेशन तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया
तो तुहाडे कोल फर्स्ट टर्म आई लैमडा प्लस, है ना, इस टर्म ने इहदे नाल डिवाइड किया, पहली तो लैमडा रह गई, तो दूजे पासे रह गया एफ लैमडा प्लस जी ओवर ई लैमडा प्लस एफ, ये टर्म रह गई, और इस साइड आल लैमडा इतों, और प्लस साढ़े को एम लैमडा प्लस एन ओवर, ओवर साढ़े को की है ना एल लैमडा प्लस साढ़े को एम के बराबर। हुण तुहानू पता आ जिहड़ी टर्म आ ये कैपे के बराबर, सो यद मतलब दिस टर्म इज वन बाय कैपा, जे आपां इहनू उल्ट देखिए सो दिस इज वन बाय कैपा, तो यदा रेसिप्रोकल लै लीए। सो इस इक्वेशन तो तुसी की फाइंड आउट किया, इस इक्वेशन तो तुसी फाइंड आउट किया एल लैमडा प्लस एम ओवर एम लैमडा प्लस एन, सो दिस इज इक्वल टू ई लैमडा प्लस एफ ओवर साढ़े को एफ लैमडा प्लस जी, सो आ टर्म तुहाडे कोल कैपे दे बराबर आ गई, एक तां सी सो दूजी भी, क्योंकि लैमडा लैमडा कैंसल हो गए, तो ये बोथ टर्म्स आर इक्वल, जे दोनों टर्म इक्वल आ सो वी गैट दिस वैल्यूज कैपा, तो ये तो साढ़े कोल दो इक्वेशन ड्राइव हो जाएगी, एक पहले ते तीजे ना, एक दूजे ते तीजे ना, सो साढ़े कोल दो इक्वेशंस बन जाएगी। सो एक किदा की इक्वेशन बनेगी, स्केयर जी क्रॉस मल्टीप्लाई किया, सो इतने एम कैपा आएगा, इतने एल है कल, सो पहली तो एल माइनस कैपा एम इंटू लैमडा, ठीक है, सो दिस इनू वन नाल, और साढ़े को दूजे पासे एम भी कला रहेगा, सो दिस इज इक्वल टू जी साढ़े को वैल्यूज असी सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, एल माइनस कैपा ई आएगा, है ना, सो ये साढ़े को, इन मैं द्वार तो लिख देना, सो ये पहली ते तीजी नो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया, सो एम नाल कैपा जुड़ जाएगा, सो एल एल माइनस कैपा एम इंटू लैम्बडा, फिर आ गया एम माइनस कैपा एन विच इज इक्वल टू जीरो, दिस इक्वेशन बन गई, ठीक है जी। सो पहला आ गया एल माइनस कैपा, फिर एम माइनस साढ़े को एम माइनस कैप एल दे नाल साढ़े को ऊपर टर्म की है एल प्लस थले ई लैमडा प्लस एफ, हाँ इतने लैना सी आ टर्म इतने लैनी ई लैमडा प्लस एफ, क्योंकि यही चाहिए है ना सानू, इतने आप थोड़ा जा गलत लिख लिया ता ही साड़ी कैलकुलेशन गलत हो रही सी, सो असी दिस टर्म लैनी एल लैमडा प्लस एम ओवर ई लैमडा प्लस एफ, एल लैमडा प्लस एम ओवर ई, इन आप करेक्ट कर देते हैं, तो क्या दोनों बराबर हो गए, ओवर ई लैमडा प्लस एफ, है ना, और दूजे पासे एम लैमडा प्लस एन फिर एफ लैमडा प्लस जी, सो दिस इक्वेशन बन गई, इस इक्वेशन तो बने एल माइनस कैपा ई, हम आप इन करैक्शन कर लें, सो साढ़े को अगली इक्वेशन बन गई, हूँ जो आप पहली तो तीजी कंसिडर किया तो साढ़े को आ गया एल माइनस कैपा ई इंटू लैमडा, फिर आया एम माइनस कैपा एफ ये वन इक्वल टू जीरो, एक आ गई इक्वेशन, हुण ये करिए, सो साढ़े को एम इंटू माइनस कैपा एफ इंटू लैमडा, अगली टर्म आ गई एन माइनस कैपा जी इक्वल टू जीरो, ठीक है जी। सो आ मेरे को दो इक्वेशंस मैं ड्राइव कर दी, याद रखनी
दोनों इक्वेशंस, ठीक है जी। सो इन्हां दा सी कोई नाम रखना, नाम रख लिए। सो आई राइट इट एज इक्वेशन नंबर 1 मान लो। सो ए सी ओदे तो फाइंड आउट कीता। नाउ व्हाट इज एन कैप? एन कैप यूनिट नॉर्मल वेक्टर टू सरफेस, नॉर्मल वेक्टर टू सरफेस, ठीक है जी। सो असी इक्वेशन नंबर 1 ऑलरेडी रखी है, नो 2 रख लेंगे। और ये टेंजेंट दे परपेंडिकुलर होंदा, ये दा मतलब एन कैप डॉट आर 1 वेक्टर, ये भी 0 हो गया। एन कैप डॉट आर 2 वेक्टर, ये दी वैल्यू भी 0 हो गई, सानू पता ही है। हुण आपां इहदी मदद नाल एल एम एन दी वैल्यूज फाइंड आउट कर। सो मैं फर्स्ट इनू डिफरेंशिएट करदा विद रिस्पेक्ट टू यू दे, जदों यू नाल कीता इदां ही वी ना। सो पहले यू नाल कीता आर कैप डॉट आर 1 1 वैक्टर प्लस एन 1 कैप 1 डॉट आर 1 वैक्टर विच इज इक्वल टू 0, दिस वैल्यूज आ गई। और एदी वैल्यूज तुहानू पता है किहदे बराबर आ, एल दे बराबर आ। सो एल दी वैल्यूज आ गई माइनस एन 1 कैप डॉट आर 1 वैक्टर, एक इक्वेशन बन गई। हुण इहदा ही विद रिस्पेक्ट टू वी नाल डेरीवेटिव कीता। सो एन कैप डॉट आर 1 2 प्लस साडे कोल एन 2 कैप डॉट आर 2 वैक्टर इक्वल टू 0, ठीक है जी। आर 1 वैक्टर, सॉरी आर 1 वैक्टर, तो ये तो भी वैल्यूज आ गई। सानू पता दिस टर्म कि बराबर होंगी एम दे। सो एम नू लिख सकते हैं माइनस एन 2 कैप डॉट आर 2 वैक्टर, ठीक है जी। सो एक तो तुसी एल ते एम दी वैल्यूज फाइंड आउट कर। सिमिलरली इस इक्वेशन नू यू नाल डिफरेंशिएट करो, फिर विद रिस्पेक्ट टू वी नाल। सो यू नाल कीता तो एन कैप डॉट आर 2 2 वैक्टर प्लस साडे कोल एन 2 कैप डॉट आर 2 वैक्टर विच इज इक्वल टू 0, सो इट इम्प्लाइज। तो आ जड़ी टर्म है, ये टर्म किदे बराबर है? ये है एन दे बराबर। सो तुसी इथों एन फाइंड आउट कर लिया, और एन दी वैल्यूज तुहाडे कोल किन्नी आई? माइनस एन 2 वैक्टर दिस वैल्यूज। और आपां इस वैल्यूज नू कर रहे हैं, पहला कीता विद रिस्पेक्ट टू 2 दे नाल, है ना। सो 2 नाल कीता एन 2 वैक्टर, सो साडे कोल दिस आ इत्थे साडे कोल 1 आना, याद रखना एन 2 वैक्टर डॉट प्रोडक्ट आर 2 वैक्टर। सिमिलरली वी नाल कीता, वी नाल कीता एन सिमिलरली इत्थे वी नाल ऑलरेडी कर चुके, हुण यू नाल कीता, ये आ गया साडे एन कैप आर 2 1 वैक्टर। फिर आया प्लस साडे कोल एन कैप 1 डॉट आर 2 वैक्टर विच इज इक्वल टू 0। सो इट मीन्स साडे कोल एम दी वैल्यूज ये आ गई, क्योंकि दिस इज इक्वल टू एम माइनस एन 1 कैप डॉट आर 2 वैक्टर, दिस वैल्यूज। तो एल दी वैल्यूज साडे कोल इक्को ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं, और एन दी वैल्यू भी इक्को ही है, 2 2 दोनों पासे। और एम दियां 2 वैल्यूज आ गई माइनस नाल, चाहे इधर 2 होवे चाहे इधर 2 होवे, इधर इधर 1 ना इधर 2। सो ये याद रखने का तरीका हो गया, ठीक है जी। और ये जिहड़ियां वैल्यूज है एल एम एन जो असी फाइंड आउट किया, ये असी इन्हां इक्वेशन दे विच सबस्टिट्यूट करते हैं। साडे कोल 2 इक्वेशनस आ, तो इन्हां 2 इक्वेशन दे विच असी सबस्टिट्यूट करते हैं। जदों 2 इक्वेशनां च सबस्टिट्यूट किया, सो वट वी गैट?
है ना, ये दे विच इक्वेशन नंबर 3 च। सो फर्स्ट आई गेट फर्स्ट इक्वेशन, सो बड़े ध्यान ना, माइनस एन वन कैप एल दी जगह पे डॉट आर वन वैक्टर माइनस कैपा आर वन स्क्वेयर दिस वैल्यूज इंटू डी यू वैक्टर, फिर आया प्लस दिस इज ब्रैकेट माइनस एन टू कैप, फिर आया डॉट आर वन वैक्टर, फिर आया माइनस कैपा आर वन वैक्टर डॉट आर टू वैक्टर एंड दिस वैल्यू इज इक्वल टू जीरो, पहली इक्वेशन। दूजी इक्वेशन च माइनस एन टू कैप डॉट साढ़े को आ गया आर टू वैक्टर माइनस कैपा और नाल आ गया साढ़े को आर वन वैक्टर डॉट आर टू वैक्टर दिस वैल्यूज और ये नाल डी यू आ गया प्लस साढ़े को अगली टर्म आ गई दिस और इतने आया माइनस एन टू कैप डॉट आर टू वैक्टर दिस वैल्यूज और फिर आ गया साढ़े को माइनस कैपा आर टू वैक्टर द होल स्केयर विच इज इक्वल टू जीरो, है ना। लैमडा से ना लैमडे की जगह डी यू बाय डी वी पुट किया तो इतने डी वी आ जाएगा इतने भी डी वी आ जाएगा। सो पहला लैमडा से लैमडे की जगह डी यू डी वी सबस्टिट्यूट करता सो वी गैट दिस काइंड ऑफ इक्वेशन। हूँ इधर भी नैगेटिव तो तुसी इस सारी टर्म नू माइनस कॉमन करके प्लस कर सकते, सो साढ़े को दिस टर्म प्लस आ गए। जो प्लस आ गया तो साढ़े को इस इक्वेशन दे विच्चों जी साढ़े को दिस इक्वेशन है इस इक्वेशन दे विच्चों आर वन वैक्टर कॉमन निकल सकता, देखो सारे च आर वन कॉमन, जे आर वन कॉमन निकल सकता तो मेरे को पहली इक्वेशन बन गई एन वन कैप, फिर आया डी यू एन वन कैप डी यू प्लस एन टू कैप इंटू डी वी फर्स्ट टर्म आ गई, फिर आया डॉट आर वन चाहे सारे का कट ली बार, सो दिस इज डॉट आर वन वैक्टर एक आ गया। दूजे प्लस से कैपा आर वन वैक्टर डॉट डी यू, सो डी यू ही आएगा डॉट नहीं आएगा, सो आर टू वैक्टर डी वी और सारे नाल डॉट प्रोडक्ट आर वन वैक्टर आ जाएगा, सो दिस इज एंटायर टर्म इज इक्वल टू जीरो। सो इद ही सेम दूजी इक्वेशन एन टू वैक्टर डी यू प्लस एन टू कैप डी वी डॉट आ जाएगा आर टू वैक्टर प्लस साढ़े को कैपा, ठीक है जी, आर वन वैक्टर डी यू प्लस आर टू वैक्टर डी वी और डॉट प्रोडक्ट आ गया आर टू वैक्टर दिस इज इक्वल टू जीरो, ठीक है जी। सो जस्ट इस दो इक्वेशन नो सिंपलीफाई किया तो सिंपलीफाई करके साढ़े को आ इक्वेशन बन गई। और अगर तुसी बड़े ध्यान नाल देखो एक नाल आर वन डॉट प्रोडक्ट आ रहा दूजे नाल आर टू, सो आ टर्म नो अगर तुसी ध्यान नाल देखोगे दिस टर्म व्हाट इज दिस, इट इज द डिफरेंशियल ऑफ एन कैप, क्योंकि किदा फाइंड करीदा करली एन कैप बाय करली यू, ठीक है, फिर आ गया करली यू बाय जो डिफरेंशियल आ तो डी यू आ गया, इदे करली एन कैप करली वी नाल आ गया डी, तो बेसिकली ये की बन गया एन वन कैप डी यू प्लस एन टू कैप डी, ठीक हो गया जी। सेम ही तुसी इदे तो चेक कर सकते हो, वो तो बन गया डी आर वैक्टर, ये आपां ऑलरेडी कई बार किया।
पहली इक्वेशन तुहाडे कोल की बन गई? फर्स्ट इक्वेशन बनी डी एन कैप प्लस कैपा डी आर वैक्टर, ठीक, डॉट प्रोडक्ट आर वन वैक्टर विच इज इक्वल टू जीरो। एक इक्वेशन बन गई। दूजी इक्वेशन बन गई डी एन कैप प्लस कैपा डी आर वैक्टर डॉट प्रोडक्ट आर टू वैक्टर इज इक्वल टू जीरो। ये साढ़े को दूजी इक्वेशन बन गई, ठीक है जी। सो असी ये तो इक्वेशन जी वो फाइंड आउट कर इहदा मतलब साढ़े को दिस पार्ट इज परपेंडिकुलर टू आर वन वैक्टर एंड अगेन इट इज परपेंडिकुलर टू आर टू वैक्टर। तो ये टेंजेंट वैक्टर दे परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है जी। तो टेंजेंट वैक्टर के जोड़े परपेंडिकुलर होंगे वो किस साइड में होंगे? अलोंग नॉर्मल साइड। चलो उन्होंने बाद च डिस्कस कर। नाओ वी नो दैट एन कैप डॉट एन कैप इज इक्वल टू वन, ये बारे सानू पता। इनू असी डिफरेंशिएट करिए, सो ये आ जाएगा एन कैप डॉट डी एन कैप दो नाल मल्टीप्लाई हो गया विच इज इक्वल टू जीरो। यदा मतलब एन कैप जिहड़ा डी एन कैप है ये नॉर्मल वैक्टर दे परपेंडिकुलर है। सो दिस इज नॉर्मल टू एन कैप, ठीक है जी। एन कैप दे परपेंडिकुलर आ, इहदा मतलब इहदी डायरेक्शन किस साइड वाला? टेंजेंशियल वैक्टर आ। तो डी एन साडे कोल किदां दा हो गया? दिस इज टेंजेंशियल वैक्टर टू सरफेस, क्योंकि टेंजेंटल हो गया, तो टेंजेंटल हो गया तो टेंजेंशियल वैक्टर हो गया। तो असी डी एन की वैल्यूज टेंजेंशियल वैक्टर वाल असी चैक कर दें, ठीक है जी। और डी आर बारे सानू पता ही है, ये भी टेंजेंशियल वैक्टर है। सो दिस इज ए टेंजेंशियल वैक्टर। सो दोनों टेंजेंशियल वैक्टर हो गए, सो डी एन कैप भी और डी आर भी, सो दोनों का सम के डी आर ये साढ़े को किदां हो गए? सो दिस इज ए टेंजेंशियल वैक्टर। ये दोनों वैक्टर साढ़े को टेंजेंशियल वैक्टर हो गए टू द सरफेस। और आल्सो वी नो दैट आर वन वैक्टर एंड आर टू वैक्टर ए भी टेंजेंशियल वैक्टर है, ए भी टेंजेंशियल वैक्टर है, ठीक है जी। यदा मतलब दोनों का डॉट प्रोडक्ट तो जीरो हो ही नहीं सकता, दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो नहीं हो सकता अगर दोनों नॉन जीरो। सो डॉट प्रोडक्ट कदों जीरो होएगा? इट इंप्लाइज जो आ टर्म भी जीरो हो जाए, आ टर्म भी जीरो हो जाए, मतलब कि डी एन कैप प्लस कैपा डी आर वैक्टर इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। सो विच इज अवर रिजल्ट। ये साढ़े को नसैसरी कंडीशन। हूँ आप करनी सफिशेंट कंडीशन, यानी कि कन्वर्स पार्ट। सो वट इज कन्वर्स पार्ट? कन्वर्स पार्ट दे विच सानू आ चीज़ गिवन दिती, डी एन प्लस कैपा डी आर वैक्टर विच इज इक्वल टू जीरो, ये पार्ट मैनू गिवन दिता, ठीक है जी। और सानू असी ऑलरेडी पिछे भी प्रूव किया, ये भी प्रूव किया, अगर कैपा नॉर्मल करवेचर है तो तुसी आ दो इक्वेशन नू सैटिस्फाई कर लोगे। हुण भी आपां कीता सी एल माइनस कैपा ई इंटू डी यू प्लस साढ़े को फिर इधर आ गया एम माइनस कैपा एफ, एम माइनस कैपा एफ इंटू डी वी इक्वल टू जीरो,
और इदा ही एम माइनस कैपा एफ डी यू प्लस साढ़े को एन माइनस कैपा जी इंटू डी वी इक्वल टू जीरो, है ना। क्योंकि तो नॉर्मल कर्वेचर आ उस ढंग के नाल चलते जाओ तो साढ़े को ये दो इक्वेशंस आ जाएंगे। सो व्हाट इज दिस, इट इज ए साढ़े को इक्वेशन ऑफ लाइन ऑफ कर्वेचर। द कर्व विल बी लाइन ऑफ कर्वेचर इफ वी शो दैट द फंक्शन कैपा इज नॉर्मल टू सरफेस। तो ये सानू पता लाइन ऑफ कर्वेचर दी और ए पार्ट सानू गिवन देता और ए पार्ट की है दिस वैल्यूज। तो ये तो तुसी कैपा डी आर वैक्टर फाइंड कर सकते। सो विच इज इक्वल टू माइनस डी एन कैप, दिस वैल्यूज आ गई और दिस वैल्यू इज कैपा। डी आर दी वैल्यूज कितनी आ गई, आर वन डी यू वैक्टर प्लस आर टू डी वी वैक्टर और दिस इज माइनस एन वन कैप डी यू वैक्टर प्लस एन टू कैप डी वी वैक्टर। लिख सकते हो, जो लिख लिया तो माइनस वाली टर्म दूजे पासे ले जाओ, जा नहीं माइनस वाली ले जानी। सो सिंपल टेकिंग स्केलर प्रोडक्ट बोथ साइड विद टेकिंग डॉट प्रोडक्ट विद आर वन वेक्टर डी यू प्लस आर टू वेक्टर डी वी। ठीक है, सो जी फर्स्ट टर्म आदि तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कैपा उदा ही लग गया, अंदर वैल्यूज आ गई आर वन स्केयर डी यू स्केयर और इतने आ गया आर टू वैक्टर द स्केयर इंटू डी वी स्केयर। सिंपल डॉट प्रोडक्ट तो साढ़े को वैल्यूज स्केयर के नाल हो जाए और स्केयर के नाल नाल यू तो वी भी है ना, मैं इनू लिखना भुल गया, एक बार पहले का स्केयर दूजे का स्केयर प्लस साढ़े को टू टाइम दिस इज आर वन वैक्टर डॉट आर टू वैक्टर नाल आ गया डी यू ते डी। ठीक है जी, ये साढ़े को ये तो आ जाए इक्वेशन। हुण यदि गल करिए आप एल एम एन की वैल्यूज फाइंड आउट कर चुके हैं, तो इन्हों दोनों का डॉट प्रोडक्ट होया पहला एदा एदे नाल फिर एदा एदे नाल एदा एदे नाल एदा फिर एदे नाल। सो टोटल तुहाडे कोल चार टर्म आ जाए। सो वो चार टर्मां तुहाडे कोल की बन जाणगियां, वो बन जाणगियां एल डी यू स्क्वायर प्लस पहले तो भी एम दूजे तो भी एम। सो टू एम डी यू डी वी और प्लस साढ़े को एन डी वी स्क्वायर नाल साढ़े को माइनस भी आए, नहीं माइनस नहीं आएगा क्योंकि माइनस ही है वो वैल्यूज। और आ जी थोड़े को वैल्यूज है ये बेसिकली है के ई डी यू स्क्वायर प्लस टू एफ डी यू डी वी प्लस साढ़े को जी डी वी स्क्वायर। लो जी तुसी कैपा की वैल्यू लभ ली। सो वट वी गैट, असी नॉर्मल करवेचर ही प्रूव करना सी। सो इट इम्प्लाइज वट इज कैपा, सो दिस इज इक्वल टू एल डी यू स्क्वायर प्लस साढ़े को टू एफ डी यू डी वी प्लस साढ़े को जी डी वी स्क्वायर और नीचे वैल्यू आ गई ई डी यू स्क्वायर प्लस टू एल इतने एम आना इतने एन आना, है ना, थले आएगा टू एफ डी यू डी वी प्लस साढ़े को जी डी वी स्क्वायर। सो वट इज दिस, इट इज ए नॉर्मल कर्वेचर टू द सरफेस, नॉर्मल कर्वेचर टू द सरफेस। ठीक है जी, सो ये तो असी प्रूव कर लिया कि साढ़े को नॉर्मल कर्वेचर जरा सरफेस का हो जाएगा। द
तो साढ़े को डायरेक्शन जड़ी है या वो प्रिंसिपल डायरेक्शन बन जाएगी। यस एनीवन, कोई डाउट है कि ठीक है? क्लियर है सर। सो इहदे नाल ही साढ़े को अगली जड़ी थ्योरम है वो किया कि कोई भी नेसेसरी एंड सफिशेंट कंडीशन ऑफ पैरामीट्रिक कर्व्स टू बी ए लाइन ऑफ कर्वेचर इफ एंड ओनली इफ एफ इज इक्वल टू जीरो एंड एम इज इक्वल टू जीरो। सो वो बड़े सिंपल ढंग नाल असी कर सकते हैं। सो सिर्फ वैल्यू पुट करनी है, वो तुहाडा रिजल्ट आ जाना, पर उस रिजल्ट नूं तुसी याद रखना कि करवेचर नूं अगर तुसी लाइन ऑफ करवेचर प्रूव करना तो तुसी की प्रूव करोगे, एफ दी वैल्यू भी जीरो प्रूव करोगे, एम दी भी जीरो करोगे। मैं अगली थ्योरम डिस्कस करने जा रहा हूँ। सो दिस इज ए आइलर थ्योरम। सो अगेन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड एक्सपेक्टेड फॉर एग्जामिनेशन। सो ये तीन चार कठिया थ्योरम्स है और ये सारिया एग्जाम लिए एक्सपेक्टेड है। सो वट इज द स्टेटमेंट? स्टेटमेंट है भी असी लेट साडे को दिस कैपा पैर दे विच एंड, ये साडे को आ गया नॉर्मल कर्वेचर। सो दिस इज ए नॉर्मल कर्वेचर, कर्वेचर एट ए पॉइंट ऑन सरफेस, ऑन सरफेस ये साढ़े को नॉर्मल कर्वेचर आ गया। और प्रिंसिपल कर्वेचर साढ़े को है कैपा ए एंड कैपा बी, ये असी रिप्रेजेंट कर रहे हैं प्रिंसिपल कर्वेचर, प्रिंसिपल कर्वेचर ये प्रिंसिपल डायरेक्शन वाल होता। ठीक है जी, तो असी प्रूव करना कैपा एन फार्मूला विच इज इक्वल टू कैपा ए कॉस स्क्वायर साइन प्लस कैपा बी साइन स्क्वायर साइन। ठीक है, दिस एंगल इज कॉल्ड साइन। सो व्हाट इज साइन? वेयर साइन इज एंगल बिटवीन, सो एंगल बिटवीन एक ता डायरेक्शंस है डी यू एंड डी वी, दिस इज डायरेक्शन डी यू एंड डी वी। ठीक है, ऑफ नॉर्मल सेक्शन बिटवीन डायरेक्शन ऑफ नॉर्मल सेक्शन, नॉर्मल सेक्शन पता ही है सानू जिदे विच प्रिंसिपल नॉर्मल ते नॉर्मल सेम हो जाते, तो नॉर्मल सेक्शन मेक्स विद, मेक्स विथ, ठीक है, एंगल बिटवीन डायरेक्शन ऑफ नॉर्मल सेक्शन साई एंगल, एक तो साढ़े को दिस आ गया डायरेक्शन नॉर्मल सेक्शन मेक्स विद साढ़े को प्रिंसिपल डायरेक्शन डी वी इक्वल टू जीरो, प्रिंसिपल डायरेक्शन टी वी इक्वल टू जीरो। ठीक है जी, सो पैरामीटर कर्व्स होंगी यू कॉन्सटेंट वी कॉन्सटेंट, तो ये भी पैरामीटर कर्व हो गई, एक डायरेक्शन डी वी इक्वल टू जीरो वाल होगी, दूजी नॉर्मल सैक्शन वाल होगी, और दोनों के विचला एंगल साढ़े को साई है, और ये असी जड़ा आइलर फार्मूला प्रूव करना। सो याद रखना ये जड़ा फार्मूला है, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूला। सो के एन के बी ते साई, साई एंगल हो गया साढ़े को उहदे विच। सब तो पहला आपां की करीदा इक्वेशन ऑफ सरफेस लई। सो फर्स्ट स्टेप दे विच मन लो दिस आर
विच इज आर यू कॉमा वी। ठीक, सो ये साढ़े को आ गया इक्वेशन ऑफ सरफेस। तो मैं तुम्हें हमने दस के हटिया कि अगर पैरामीट्रिक कर्व लाइन ऑफ कर्वेचर हो जाए तो एफ दी वैल्यू भी जीरो हो जाती, एम दी भी जीरो हो जाती। सो साढ़े को इफ पैरामीट्रिक कर्व्स, पैरा मीट्रिक कर्व्स है ना, ये बहुत सिंपल है, तुसी आप करना। कर्व्स आर साढ़े को लाइन ऑफ कर्वेचर्स, कर्वेचर्स हो जाती है तो थोड़े को एफ भी जीरो आ जाता और एम भी जीरो आ जाता। ठीक है जी। हुन नॉर्मल कर्वेचर आपां को की हुंदा, कैपा एन एल डी यू स्क्वायर टू एम डी यू डी वी प्लस एन डी वी स्क्वायर, और नीचे वैल्यूज की हुंदी ई डी यू स्क्वायर प्लस टू एफ डी यू डी वी प्लस जी डी वी स्क्वायर ना। तो थोड़े को एफ भी जीरो आ गया, एम भी जीरो आ गया। तो जदों ये वैल्यू सबस्टिट्यूट करोगे तो थोड़े को नॉर्मल कर्वेचर किदा का बन जाएगा। सो एफ जीरो दिस टर्म जीरो और एम जीरो सो दिस टर्म जीरो। ठीक है जी। तो साढ़े को यदि वैल्यूज असी फाइंड आउट कर ली, एल डी यू स्क्वायर प्लस साढ़े को एन डी वी स्क्वायर और नीचे आ गया ई डी यू स्क्वायर प्लस जी डी वी स्क्वायर, दिस इज इक्वेशन नंबर वन। सो ये बारे हम थोड़ी चिंता खत्म हो गई, नॉर्मल कर्वेचर तुसी फाइंड आउट कर। और प्रिंसिपल दिया तानू डायरेक्शंस भी वैसे पता है, तो मैं एक बारी इनू एक्सप्लेन करता। तो प्रिंसिपल डायरेक्शंस यू कांस्टेंट एक कर्व होंगी है ना, और दूजे पासे वी कांस्टेंट कर्व होंगी है। सो आई टेक दिस इज टू डायमेंशनल स्पेसिस है जी, और एक कर्व मैं डिफाइन करता फ्रॉम दिस साइड। सो दिस साइड अगर मेरे को कर्व है और इदा ही दूजी साइड पे एक पासे डी यू साढ़े को कर्व आ गई यू कॉन्सटेंट। सो इनू मैं ले लेना वी इक्वल टू कॉन्सटेंट। ठीक, एक पैरामीटर कर्व ये आ गई यू इक्वल टू कॉन्सटेंट, तो एदा डायरेक्शन टेंजेंट इधर आ गया, एदा डायरेक्शन जेड़ा टेंजेंट दा इधर आ गया। सो बेसिकली इट इज ए डी वी इक्वल टू जीरो, ये आ गया डायरेक्शन डी यू इक्वल टू जीरो। समझ आ गई। और सानू फाई एंगल केड़ा दिता है, फाई साई एंगल दिता है एंगल बिटवीन केड़ी साढ़े को डी वी इक्वल टू कॉन्सटेंट, तो यदि डायरेक्शन आ गई डी यू डी वी और दिस एंगल इज वी कॉन्सटेंट नाला, सो दिस इज इक्वल टू साई दे बराबर। ठीक है जी, ये साढ़े को वैल्यूज यदि आ गई। हुन प्रिंसिपल कर्वेचर तुसी किदां तैयार करते हैं, आ साढ़े को है इस साइड नू कैपा ए ले लो तो वी जीरो पुट कर दे, तो कैपा ए दी वैल्यूज तुहाडे कोल किन्नी आ गई, डी वी जीरो पुट किया तो तुहाडे कोल आ गया एल बटा ई आ गई वैल्यूज। दूजे पासे कैपा बी दे विच वो असी इस डायरेक्शन वाल लिया, डी यू नू सबस्टिट्यूट कर दे, ये आ गई एन बटा जी, आ जीरो हो गया, डी वी स्केयर कैंसल हो जाएगा, सो एन बाय जी।
इनू वन रखो, इनू इक्वेशन टू रख लो, इनू इक्वेशन तीन रख लो। तो तुसी तीनों टर्म फाइंड कर लिया, कैपा एन, कैपा ए एंड कैपा साढ़े को बी, तीनों टर्म असी फाइंड आउट कर लिया। आपां असी अपने काम ते जाना, अपना काम करना यानी कि जिहड़ी साढ़े कोल इक्वेशन आ उहनूं असी प्रूव करना। हुण नॉर्मल सैक्शन की डायरेक्शन सानू दिती है बी यू ते डी वी, है ना, ये नॉर्मल सैक्शन की हो गई। और दूजे पासे डी वी इक्वल टू जीरो साढ़े को आ गया, और दोनों विच एंगल आपा की ले लिया, दोनों च एंगल ले लिया सी साई दे बराबर। मान लो साढ़े को डी आर वैक्टर असी ये नाल जोड़ लेने हैं, और डेल्टा आर डिस्प्लेसमेंट असी इस डायरेक्शन नाल जोड़ लेने हैं। सो व्हाट इज डी आर? डी आर इज डिस्प्लेसमेंट अलोंग ए कर्व, अलोंग ए कर्व, जेडी नॉर्मल सेक्शन नाल डायरेक्शन, अलोंग कर्व कॉरस्पोंडिंग टू इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट डी यू ते डी वी, ये ला लिया। सिमिलरली डेल्टा आर ला लिया, डिस्प्लेसमेंट अलोंग ए कर्व कॉरस्पोंडिंग टू इंक्रीमेंट डेल्टा यू ते डेल्टा। एक पासे डी यू डी वी ले लिया, दूजे पासे डेल्टा यू ते डेल्टा वी ले लिया, है ना। ये आपा ये नाल अटैच किया, क्योंकि डेल्टा वी जीरो दे बराबर है, तो यदा सिर्फ डेल्टा यू यानी ये की रह जाएगा, डेल्टा यू कॉमा जीरो रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये वी कॉन्स्टेंट ते ले रहे हैं, वो मुताबिक ये वैल्यूज आ गई। हम देखिए वैल्यूज यदि, सो व्हाट इज डी आर वैक्टर? ये तो बनेगा आर वन वैक्टर डी यू प्लस आर टू वैक्टर डी वी, और डेल्टा आर वेक्टर ये बनेगा आर वन वेक्टर डेल्टा यू प्लस आर टू वेक्टर डेल्टा वी, है ना। डेल्टा वी की वैल्यू जीरो है, तो ये रह गया आर वन डेल्टा यू वेक्टर दे बराबर डेल्टा यू। सो डी आर डिस्प्लेसमेंट, और दूजी साढ़े को फाइंड आउट कर। हुण कोरसपोंडिंग आर्क लेंथ भी देख लीए, यदि कोरसपोंडिंग आर्क लेंथ है डी एस विच इज मैगनीच्यूड ऑफ डी आर, ठीक, और दूजे दी डेल्टा एस विच इज मैगनीच्यूड ऑफ डेल्टा आर वेक्टर्स। सो साढ़े को जो असी वैल्यूज सबस्टिट्यूट की, सो डेल्टा एस जी साढ़े को आर्क लेंथ है वो की होएगी, साढ़े को वैल्यूज फाइंड आउट कर ली। सो डेल्टा एस साढ़े को दिस वैल्यूज ये कि बराबर आ गई, ये आ गई आर वन द होल स्केयर इंटू डेल्टा यू स्केयर फिर सारे का स्केयर रूट, ये आ गया। और वट इज दिस? इट इज ई। सो ये आ गया स्केयर रूट ऑफ ई इंटू डेल्टा यू के बराबर, तो डेल्टा एस फाइंड आउट कर दी। और इदा ही डी एस तुहाडे कोल डी आर दे बराबर, ये तो तुहाडे कोल की बन जाएगा ई डी यू स्केयर प्लस टू एफ डी यू डी वी प्लस साढ़े को जी डी वी स्केयर, है ना, वो तो साढ़े को जो है वो ही वैल्यूज बन जाए। हम दोनों च एंगल कितना कॉस साई, अगर कॉस साई एंगल है तो फार्मूला लाइए विच इज डी आर वैक्टर डॉट प्रोडक्ट डेल्टा आर वेक्टर ओवर मैग्नीट्यूड ऑफ डी आर वेक्टर इनटू डेल्टा आर वेक्टर, दिस आ गया, ठीक है जी। सो वैल्यू पुट कर दी है, जो वैल्यू पुट की इतने आ गया आर वन वेक्टर डी यू प्लस
आर टू वैक्टर डीवी डॉट प्रोडक्ट आर वन वैक्टर डेल्टा जी, है ना, ये आ गया। नीचे डी आर द मैग्नीट्यूड था, डी एस सी आ गया, ये बारे तो कोई रोला ही नहीं, सो सिंपल डी एस सी यूज कर दिए, दूजे की वैल्यू पुट कर दिए, स्केयर रूट ऑफ ई इंटू डेल्टा एस, दूजे की वैल्यू सबस्टिट्यूट कर दी। तो आर वन साढ़े को इन्हों की मल्टीप्लीकेशन की, सो वट वी गैट, दिस इज आर वन आर वन आर वन स्केयर, सो ए बन गया ई इंटू डी यू डेल्टा यू, है ना, पहली टर्म। दूजे तो बनया एफ, क्योंकि आर वन डॉट आर टू एफ दे बराबर होंगे, सो आर टू ए बन गया डी वी इंटू डेल्टा यू, और नीचे मेरे को आ गया डेल्टा एस एक पासे, ये आ गया स्केयर रूट ऑफ ई इंटू डी एस इंटू डेल्टा एस, दिस आ गया, दिस वैल्यूज असी फाइंड आउट कर। सो सिंपल इस वैल्यू नू आपां सब्सटीट्यूट कर दिए, जदों इस वैल्यू नू सब्सटीट्यूट कीता तो व्हाट वी गेट वन बाय स्केयर रूट ऑफ ई नू कॉमन कट लिए ब्रैकेट शुरू, और इत्थों आ गया ई दिस वैल्यूज इंटू आया डी यू बाय डी एस डेल्टा यू बाय डेल्टा एस, ठीक है जी। सो नीचे की है, हाँ इतने आप डेल्टा यू आना, सॉरी दिस इज डेल्टा यू, जे डेल्टा यू है ये कैंसिल हो गया, तो फर्स्ट आ गया डी यू बाई डी एस फर्स्ट टर्म, और दूजे पासे एफ इंटू टी वी बाय टी एस, तो डेल्टा यू कैंसिल हो जाएगा, सो ये साढ़े को वैल्यूज आ गई कॉस ऑफ साइन, ठीक। हुण आपां साइन ऑफ साइन भी फाइंड कर सकते, सो बिल्कुल उसे ढंग नाल साइन ऑफ साई दी वैल्यूज की हुंदी है, क्रॉस प्रोडक्ट, सो दिस इज डी आर वैक्टर क्रॉस डेल्टा आर वैक्टर ओवर मैग्नीट्यूड ऑफ डी आर वैक्टर इंटू डेल्टा मैग्नीट्यूड ऑफ डेल्टा आर वैक्टर, ठीक है जी, क्रॉस प्रोडक्ट। सो इनू सिंपलीफाई कर लो, सो उससे ढंग ना वैल्यू सब्सिट्यूट करके सिंपलीफाई करोगे तो ये तेरे को वैल्यूज आ जाएगी जी बाय ई दा स्केयर रूट इंटू डी यू बाय डी एस, तो कॉस ऑफ एंगल भी लभ लिया, साइन ऑफ तेरे को जरा साई है वो वैल्यूज भी आ जाएगी, यानी इतने आएगा स्केयर रूट ऑफ जी, तो तेरे को दिस वैल्यूज स्केयर रूट ऑफ जी इंटू डी यू बाई डी एस, दिस वैल्यूज आ जाएगी, ठीक है जी। सो डी एस स्केयर का फार्मूला तुम्हें पता ही है, ई डी यू स्केयर प्लस टू एफ डी यू डी वी प्लस साढ़े को जी डी वी स्केयर, है ना, एस की वैल्यूज फाइंड कर सकते हो, और एफ तुहाडे कोल जीरो है, सो ए डायरेक्ट आ जाएगा ई डी यू स्केयर प्लस साढ़े कोल जी इंटू डी वी स्केयर, क्योंकि पैरामीट्रिक कर्व्स आ, तो पैरामीट्रिक कर्व्स के नाल साढ़े कोल दिस वैल्यूज आ गए, तो दिस वैल्यूज आ गए। हुण ई ते साढ़े कोल डी यू दी वैल्यूज आ गई, ठीक है जी, सो वो वैल्यू असी सबस्टिट्यूट करते हैं, साढ़े कोल जड़ी इक्वेशन नंबर साढ़े को सब तो पहला आप फाइंड आउट किया सी कैपा ए, है ना, कैपा ए ते कैपा बी, आ साढ़े को कैपा एन आ गया, दिस इज कैपा एन, और दूजे पासे साढ़े को की सी कैपा ए और कैपा बी, दिस वैल्यूज आ गई, ठीक है जी। सो कैपा एन दी वैल्यूज लैके कैपा एन दी वैल्यूज लैके दिस वैल्यूज कैपा एन दी वैल्यूज आ, और ये असी डी यू बाय डी एस दी वैल्यूज ते डी वी बाय डी एस दी वैल्यू सबस्टिट्यूट करते हैं, जदों सबस्टिट्यूट किया तो मेरे को
कैपा एन किधर बराबर है? ए है एल डी यू स्क्वायर प्लस एम, एम तक खत्म हो गया सी, तो रह गया सी एन टी वी स्क्वायर, और नीचे की सी साढ़े को 8 अरब सी, ए दी वैल्यू कितनी आ गई टी एस स्क्वायर। दिस इज इक्वल टू एल डी यू बाई डी एस द होल स्क्वायर प्लस एम एन, नाल आ गया डी वी बाई डी एस द होल स्क्वायर। ठीक है जी, सो डी यू बाई डी एस से डी वी बाई डी एस दी तुसी कॉस साइन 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 जो वैल्यू फाइंड आउट की है ये आ जाएगा एल। सो दिस इज कॉस ऑफ साई बटा ई, दिस वैल्यूज कॉस ऑफ साई बटा ई साढ़े को आ गया ये आ जाएगा कॉस स्क्वेयर। फिर आ गया एन और इधर साढ़े को आ जाएगा साइन स्क्वेयर साई और नीचे वैल्यूज की नहीं आ गई जी। सानू पता एल बटा ई दी वैल्यू कैपा ए दे बराबर आ, एन बटा जी दी वैल्यूज कैपा बी दे बराबर आ। सो व्हाट वी गेट विच इज कैपा ए कॉस स्क्वेयर साई प्लस साढ़े को कैपा बी साइन स्क्वेयर साई। सो विच प्रूव अवर आइलर थ्योरम्स। सो इस ढंग के नाल असी आइलर थ्योरम नू प्रूव करना। ठीक है जी, सो कुछ नहीं है, वही चीज़ है सिर्फ कैलकुलेशन है। और ये नाल ही साड़ी अगली थ्योरम आ वो भी काफ़ी बार पूछी जा चुकी है, सो यदि करोलरी ही है, सो दैट इज कॉल्ड डी यू पी आई एन। सो दिस इज ए ड्यूपिन्स थ्योरम। सो अगेन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो समझ लो ये क्या है, स्टेटमेंट की है शो दैट सम ऑफ नॉर्मल कर्वेचर, सम ऑफ नॉर्मल कर्वेचर इन टू डायरेक्शंस, टू डायरेक्शंस। ठीक है जी, टू डायरेक्शंस एट राइट एंगल, एट राइट एंगल्स। ठीक है जी, दोनों का सम जेड़ा इज कॉन्स्टेंट, पहली गल तो कॉन्स्टेंट प्रूव करना, एंड इक्वल टू, सो फर्स्ट कॉन्स्टेंट दूजा इक्वल टू द सम ऑफ प्रिंसिपल कर्वेचर्स, प्रिंसिपल कर्वेचर्स। ठीक है जी, सो जेडी पिछे थ्योरम की है बस ओदी एक्सटेंशन ही है, कोई नवी चीज नहीं है, जो असी प्रूव किया उन्हों ही अगे एक्सटेंड करना। ठीक है जी, सो ये साढ़े को आ गया। सो कुछ नहीं होया ये विच की है, क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर है, जो दोनों परपेंडिकुलर है तो एक तो नॉर्मल कर्वेचर ले लिए के एन वन इन वन डायरेक्शंस, और दूजे पास ले लिए के एन टू इन सेकंड डायरेक्शंस, और दोनों परपेंडिकुलर ऑर्थोगोनल डायरेक्शंस। ठीक है जी, सो के एन वन नॉर्मल कर्वेचर और के एन टू नॉर्मल कर्वेचर, और साई जेड़ा है व्हाट इज दिस, इट इज ए एंगल बिटवीन द फर्स्ट डायरेक्शन एंड प्रिंसिपल डायरेक्शन, एंगल बिटवीन द फर्स्ट
डायरेक्शन एंड दूसरा है डी वी इक्वल टू जीरो। आप अपने करके हटे ना साई एंगल, यानी जो एन वन है वो ये। तो बाय यूलर थ्योरम तुसी फार्मूला किया सी कैपा एन विच इज इक्वल टू कैपा ए कॉस केयर साई प्लस कैपा बी साइंस केयर साई। तो पहले तो यही फार्मूला लग गया क्योंकि पहला तो सेम है। तो व्हाट वी गेट के एन वन विच इज इक्वल टू कैपा ए कॉस केयर साई प्लस कैपा बी साइन स्केयर साई। ठीक है, ये पहली डायरेक्शन ते लग गया। हम दूजी डायरेक्शन की ऑर्थोगोनल, तो जेड़ा साई एंगल सी ये चेंज होके की बन गया 90 डिग्री प्लस साई क्योंकि ऑर्थोगोनल है। तो के एन टू कर्वेचर की बन गया कैपा ए कॉस के 90 डिग्री प्लस साइन प्लस कैपा बी साइन स्क्वायर 90 डिग्री प्लस साइन। सो कॉस 90 प्लस थीटा साइन दे बराबर। सो दिस इज कैपा ए साइन स्क्वायर साइन प्लस कैपा बी कॉस स्क्वायर साइन। दिस वैल्यू इन दोनों ऐड कर दिया तो कि आ गया कैपा एन वन प्लस कैपा एन टू सो विच इज इक्वल टू कैपा ए कॉस स्क्वायर साई प्लस साढ़े को साइन स्क्वायर साई और दूजे पासे कैपा बी कॉस स्क्वायर साई या साइन स्क्वायर साई प्लस साढ़े को कॉस स्क्वायर साई। तो दोनों का सम वन है। सो दिस इज इक्वल टू कैपा ए प्लस कैपा बी। सो दिस इज अवर रिजल्ट। तो व्हाट इज दिस, इट इज ए सम ऑफ प्रिंसिपल कर्वेचर और सम ऑफ प्रिंसिपल कर्वेचर एंड दिस वैल्यू इज कॉन्स्टेंट। ठीक है जी, तो ए असी इस ढंग के नाल जिहड़ा आ वो कर सकते।